अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम मोबाइल चार्जर रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वक्त ये चार्जर मोबाइल चार्ज नहीं कर रहा है। आइए देखते हैं इसको क्या मसला है। फ्रेंड्स, हम स्टेप वाइज इसकी ट्रबल शूटिंग करेंगे। स्टेप वाइज ट्रबल शूटिंग से फॉल्ट का पता लगाने में आसानी होती है, इसलिए जब भी आप किसी किस्म की ट्रबल शूटिंग कर रहे हों तो इसको स्टेप में तकसीम कर लिया करें। इस तरह फॉल्ट आइसोलेशन बहुत आसान हो जाती है। तो फ्रेंड्स, स्टेप 1 में हमने चार्जर को डिसअसेंबल कर लिया है। आइए चलते हैं अब स्टेप 2 की। में हम चार्जर को 220 AC वोल्ट देकर इसकी आउटपुट मालूम करेंगे, जो कि 5 वोल्ट DC होनी चाहिए। तो जनाब, DC वोल्टेज पर रखें और इन पॉइंट्स पर जहां से चार्जर की लीड बाहर की तरफ निकल रही है वोल्टेज चेक करें। फ्रेंड्स, चार्जर की आउटपुट इसके बोर्ड पर मिल रही है, जिसका मतलब है इसका सर्किट ओके है और प्रॉब्लम सर्किट से आके लीड में है। तो फ्रेंड्स, स्टेप 2 में हमें ये क्लियर हो गया कि हमारा सर्किट सर्विसेबल है और लीड फॉल्टी है। आइए अब स्टेप 3 की तरफ आते हैं। स्टेप 3 में हम चार्जर की लीड को सोल्डरिंग आयरन की मदद से डीसोल्ड करेंगे। फ्रेंड्स, लीड डीसोल्डर करने के बाद हम मल्टीमीटर की सिलेक्शन बीप पर रखते हुए इसकी कंटिन्यूटी करेंगे। कंटिन्यूटी से हमें पता चल जाएगा कि लीड में किस जगह फॉल्ट है, यानी किस जगह से लीड ब्रोकन है या आपस में कनेक्शन नहीं बना रही। फ्रेंड्स, कंटिन्यूटी को आसान बनाने के लिए हम चार्जिंग लीड की जैक वाली जगह पर एक फीमेल जैक लगाते हैं, ताकि जैक वाली साइड की कंटिन्यूटी इजीली हो जाए। दोस्तों, चार्जिंग लीड की 2 वायर में से एक की कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, यानी एक तार ब्रोकन है, जिसकी वजह से हमारा चार्जर काम नहीं कर रहा। अब हम उस वायर को दोबारा रिपेयर करेंगे। भाई
लीड रिपेयर हो चुकी है। आइए अब दोबारा मोबाइल को चार्जर के साथ कनेक्ट करते हैं। मुबारक हो दोस्तों, अब चार्जर ठीक हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।